والد صاحب میں بہت صفات تھیں، وہ محنتی تھے، دیانتدار تھے، اپنا کاروبار کرتے تھے، گھر میں سکون اور خوشحالی تھی، لیکن ابو جان کی دو عادتیں ایسی تھیں کہ جس سے ان کو نقصان پہنچ جاتا تھا، لیکن وہ ان عادتوں کو بدل نہ سکے۔ ایک تو کسی پر جلد بھروسہ کر لینا، اور دوسری یہ کہ وہ کانوں کے کچے تھے، کوئی کچھ کہہ بھی دیتا اس کی بات پر بغیر تحقیق کے یقین کر لیتے تھے۔ ان دنوں ابو جان کو اپنا کاروبار بڑھانے کی سوجھی، اور انہوں نے ایک شخص کے ساتھ پارٹنرشپ کر لی۔ یہ آدمی بہت تیز، چالاک اور کچھ خوش آمدی بھی واقع ہوا تھا۔ اس نے میرے والد کو اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے شیشے میں اتار لیا، اور انہوں نے اس آدمی پر بھروسہ کرتے ہوئے اسے سفید و سیاہ کا مالک بنا دیا۔ یہی نہیں بلکہ وہ ہمارے گھر میں بھی آنے جانے لگا، اور گھر کے ایک فرد کی طرح ہر ایک سے بے تکلف ہو گیا۔ امی کو بھابھی بھابھی کہتے اس کی زبان سوکھتی تھی۔ امی جان سیدھی سادی عورت تھیں، جب وہ آتا تو بہت خاطر کرتیں۔ والد اس شخص کی پسندیدہ ڈشیں بنواتے، وہ بھی افنا کہتیں کہ چلو شوہر کا کاروباری پارٹنر ہے، اگر اس کی خاطر تواضع کی تو دونوں کاروبار میں حسن سلوک سے چلیں گے اور اللہ پاک رزق میں برکت دیں گے۔ ایک سال آرام سے گزر گیا، کاروبار بھی دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے لگا، لیکن پھر ابو جان حساب کتاب سے کچھ غفلت برتنے لگے۔ دراصل وہ اپنے اس بزنس پارٹنر اکرم پر پورا پورا بھروسہ کرنے لگے تھے۔ آنکھیں تب کھلیں جب اچانک ترقی کرتا کاروبار بیٹھنے لگا، اور بھید اس وقت کھلا جب پتہ چلا کہ اکرم نے اپنا علیحدہ کارخانہ قائم کر لیا ہے۔ اس پر بھی والد صاحب نے اکرم سے تنازع کرنا مناسب نہ سمجھا۔ امی البتہ کہتی رہتی تھیں کہ یہ آدمی بہت شاطر اور چالاک ہے، میاں صاحب آپ ہوشیار ہو جاؤ، کہیں یہ آپ کے کاروبار کو خسارے میں ڈبو کر ہمیں کنگال نہ کر دے۔ امی کے بار بار کہنے پر ابو نے اکرم صاحب کا محاسبہ کرنا شروع کر دیا۔ اب وہ گھر آتا تو امی اسے زیادہ اہمیت نہ دیتیں، بس چائے پانی کا پوچھ کر کنارے ہو جاتیں، کیونکہ انہوں نے محسوس کر لیا تھا کہ آدمی کاروباری امور میں دیانت سے کام نہیں لے رہا اور بزنس مسلسل خسارے میں جا رہا ہے، تو اب اس کو زیادہ عزت دینا اپنا ہی نقصان کرنا ہے۔ یہ بات اکرم صاحب بھی اچھی طرح سے سمجھ چکے تھے۔ ایک دن انہوں نے سنا کہ یہ خاتون اپنے شوہر کو حساب کتاب کی جانچ پڑتال کا کہتی ہیں۔ پھر جب ابو نے حساب کتاب کی باقاعدہ جانچ پڑتال شروع کر دی تو اکرم صاحب گھبرا گئے۔ انہوں نے پہلے تو کئی دوسرے طریقے اختیار کرنے کی کوشش کی، جب دیکھا کہ شریک کاروبار سادہ دل ہونے کے ساتھ ساتھ کھڑا آدمی بھی ہے تو وہ ڈر گیا۔ تب اس نے ایک عجیب و غریب چال چلی، اور ابو کو ایسی ذہنی اذیت اور پریشانی سے دو چار کرنے کا جال بچھایا کہ ہم سب کی زندگی برباد کر کے رکھ دی۔ امی سیدھی سادھی ہونے کے ساتھ ساتھ نرم دل بھی واقع ہوئی تھیں۔ کوئی اگر اپنا دکھ درد ان سے کہتا تو وہ فوراً اس پر ترس کھا کر مدد کرنے پر تیار ہو جاتی۔ ان دنوں ہم بہن بھائی چھوٹے چھوٹے تھے، امی جوان اور خوبصورت تھیں مگر ان کو اپنے حسین ہونے کا احساس نہیں تھا۔ ڈھیلے ڈھالے کپڑے پہنتی اور کس کر چٹیاں بنا لیتی تھیں، وہ فیشن بالکل بھی نہیں کرتی تھیں۔ میرے والد تو کیا کوئی بھی ان کے کردار کو مشکوک نہیں کہہ سکتا تھا۔ یہ کام اس بار خصلت اکرم کا ہی تھا جو اس نے کر دکھایا۔ ایک دن وہ گھبرایا ہوا آیا اور کہنے لگا، بہت پریشانی میں ہوں بھابھی، اگر آپ میری مدد کر دیں تو بڑی عنایت ہوگی۔ بھائی صاحب کیا بات ہے، بتائیے، اگر آپ کی مدد کر سکوں گی تو ضرور کروں گی۔ اکرم نے کہا، میری ایک چھوٹی بہن ہے، ہمارے والدین بیمار ہیں، وہ لاہور میں ہیں، میری بیوی چونکہ علیل ہے وہ مائکے میں قیام پذیر ہو گئی ہے، بہن کے رشتے کے لیے آج شام لوگ آئیں گے، آپ میرے ساتھ چلی چلیے اور لڑکی کو بڑی بہن کی حیثیت سے ان لوگوں سے بات چیت کر لیں تو خدا آپ کو اس نیک کام کا اجر دے گا۔ رشتے ناطے تو عورتوں کے معاملات ہوتے ہیں، میں خود کو اس معاملے میں بالکل بے دست و پا محسوس کرتا ہوں۔ امی جان نے کچھ سوچ کر کہہ دیا، ہاں کیوں نہیں، آپ کی بہن میری بھی بہن ہے، میں ضرور چلوں گی۔
अच्छा भाभी, मैं आपका ये एहसान उम्र भर नहीं भूलूँगा। बुरा ना माने तो एक बात और कहूँ? हाँ भाई अकरम, ज़रूर कहो। आप बहुत सादगी से रहती हैं। रिश्ते का मामला है, वो अमीर लोग हैं और आप बड़ी बहन की हैसियत से बात करने जा रही हैं, तो ज़रा अच्छा सा लिबास और थोड़ा नक्शक से दुरुस्त होना ज़रूरी है। अरे भैया, इसकी फ़िक्र मत करो, मुझे मालूम है कि रिश्ते नातों में ऐसी बातें नोट की जाती हैं। अम्मी बिचारी मन की सीधी, उन्होंने बड़ा अच्छा सा जोड़ा कढ़ाई वाला जो वो ख़ास मौके पर पहनती थी पहन लिया। कलाइयों में सोने की चूड़ियाँ डाल ली, साथ ही सोने की चेन और बुंदे भी पहने ताकि अच्छे घराने से और लड़के वालियाँ मुतासिर हों कि हाँ खुशहाल लोग हैं। मेरी सादा दिल माँ गोया इनको मरकूब करने के ख्याल से नक्सक से दुरुस्त होकर गई। अबू चूँकि रात को घर आते थे, दिन में कारखाने पर होते या दुकान पर, लिहाजा इस रोज़ वो घर पर ना थे। अम्मी ने मुझसे कहा कि वो आएँ तो बता देना, मैं एक ज़रूरी काम से जा रही हूँ, बाकी तफसील मैं खुद इनको आकर बता दूँगी। ये सहपहर का वक्त था। अकरम ने कहा कि भाभी जान, गाड़ी लाया हूँ, आप तैयार हो जाइए, मैं इतने में भाई साहब को दुकान पर बताकर आ जाता हूँ कि आप मेरे साथ जा रही हैं। भाई साहब से इसकी मुराद मेरे अब्बू जान थे। अम्मी तैयारी में लग गई, इतने में अकरम साहब आ गए। अम्मी ने मेरे छोटे भाई को साथ लिया और हमको दादी अम्मा के घर में छोड़कर चली गई। अकरम से पूछा कि मियाँ जी को बता आए हैं? वो बोला, हाँ भाभी बता आया हूँ, आप फिक्र मत करें, बस इतनी सी बात थी। मगर अकरम ने तो और ही जाल फैलाया था, जाने कब से अब्बू से इशारों किनायों में कुछ ऐसी बातें अम्मी के बारे कह दिया करता था कि जिससे इनका सुकून धरम भरम हो गया। मगर वो चुप थे कि घर और बच्चों का सुकून उनको अजीज़ था। अम्मी को कुछ खबर ना थी कि इनका शोहर अंदर से उलझा उलझा रहने लगा है। अब्बू कई बार ये सवाल ज़रूर पूछ चुके थे कि मेरे घर से जाने के बाद क्या तुम अड़ोस पड़ोस में या बाज़ार शॉपिंग वगैरह करने जाती हो? नहीं तो पास पड़ोस में जाना मेरी आदत नहीं है, आप तो जानते ही हैं, और मैं शॉपिंग करने क्यों जाऊंगी जबकि आप हर चीज़ खुद ले आते हैं। क्या आपको किसी ने कुछ कहा है? हाँ, किसी ने एक दो बार आपको बाहर देखा है, शायद उसे गलतफहमी हुई होगी, कोई और औरत आप जैसी से दिखी होगी। खैर मिट्टी डालो इन बातों पर, अम्मी पर उनको भरोसा था और कोई ऐसी वैसी बात इन्होंने खुद भी अम्मी में देखी ना थी कि इनसे कुछ कहते। इस रोज़ अकरम ने जाने क्या जाल बिछाया, अम्मी को उसने अपने घर पहुंचाया और थोड़ी देर बाद अब्बू इसके घर जा पहुंचे। दरवाजे के पास एक शख्स को खड़ा पाया। अब्बू ने पूछा, घर के अंदर ख़वातीन हैं? वो बोला, हाँ एक खातून है जो थोड़ी देर पहले आई हैं। लेकिन आप क्यों पूछ रहे हैं? ये खातून तो कई बार पहले भी आ चुकी हैं, अगर अंदर ख़वातीन हैं तो मैं इजाज़त लेकर ही घर के अंदर जाऊंगा ना। वालिद साहब ने बात बनाई, फिर इस आदमी से पूछा, आप कौन हैं और यहाँ क्यों खड़े हैं? मैं अकरम का पड़ोसी हूँ, आजकल ये अकेला रहता है, तभी हमको तश्वीश रहती है कि कौन खातून इनसे मिलने आती हैं। ये सुनकर अबू का पारा चढ़ गया और वो अकरम के घर में दाखिल हो गए। दरअसल अकरम के घर वाले 4 माह से लाहौर में थे और वो अकेला रहता था, इस बात से अबू वाकिफ़ थे। आज किसी ने फ़ोन करके इनको अकरम के घर बुलाया कि आप आकर अपनी आंखों से देख लें कि आपकी बीवी अकरम के घर में मौजूद है। अबू तो थे ही कानों के कच्चे, जब फ़ोन सुना उनसे रहा ना गया, वो घर आने के बजाय उसी वक्त अकरम बदबख्त के घर चले गए। वहाँ सैन में ही इनकी मतभेड़ अकरम से हो गई। अबू ने कहा, तुम्हारे किसी पड़ोसी ने मुझे फ़ोन करके ऐसी बात कही है तो मैं परेशान होकर आ गया हूँ, ये क्या मामला है, मुझे सच बता दो। वो बोला, अब आ ही गए हो तो तुमसे क्या झूठ बोलूँ, ये सच है कि तुम्हारी बीवी तन्हाई में मुझसे मिलने आती है, मेरे घर वाले तो लाहौर में हैं, ये तुम जानते ही हो, क्या सबूत है इसका? अगर साबित कर दो तो मैं इसी वक्त अपनी बीवी को तलाक दे दूँगा। मेरी बीवी ऐसी हरगिज़ नहीं है कि मुझे बताए बगैर कहीं जाए, तुम झूठ बोल रहे हो। तभी अकरम अबू को कमरे में ले गया जहाँ अम्मी जान को ये कहकर उसने बिठा रखा था कि रिश्ता देखने के लिए ख़वातीन बस
अभी आने ही वाली हैं और मेरी बहन ऊपर अपने कमरे में तैयार होने गई है। जब खवातीन आ जाएं, मैं उसे भी नीचे ले आऊँगा। तब तक मैं खाने पीने का सामान ले आऊँ। मेरी भोली माँ इन औरतों के इंतज़ार में बैठी थी कि सर पर अब्बू पहुँच गए। उनको ड्राइंग रूम में अच्छे लिबास और जेवर पहने देखकर इनके तन बदन में आग लग गई। कोई भी सवाल किए बगैर उन्होंने अकरम के पड़ोसी को बुलाया और उसके सामने अम्मी को तलाक के 3 लफ्ज़ कह दिए। वो आदमी जो बाहर खड़ा था, दरअसल वो अकरम का पड़ोसी नहीं बल्कि अकरम ने अपने किसी दोस्त को इस साजिश में शामिल करके वहाँ खड़ा कर दिया था और फ़ोन भी उसी से करवाया था। अब वो गुस्से में अम्मी को तलाक देकर आ गए। मर्द की नादानी और दूसरों की बात पर जल्द यकीन कर लेने के बाइस दरअसल देर में एक बेकसूर औरत का घर उजड़ गया। हाँ, ये कसूर ज़रूर अम्मी का था कि वो अकरम से कह देती कि मेरा खावंद आ जाए, मैं उससे पूछ लूँ तो ही आपके साथ चलूँगी। बाद में अबू ने जब बैठकर गहराई से सोचा तब इनको बहुत पछतावा हुआ, मगर अब क्या हो सकता था, तीर कमान से निकल चुका था। अम्मी रोती धोती मामों के घर चली गई और हम माँ बाप के होते यतीमों जैसे हो गए। जब असल बात का इल्म हुआ तो इसके बाद तो अबू इतने परेशान हुए कि कारोबार संभालने का भी होश ना रहा। उनको कुछ खबर ना थी कि क्या हो रहा है। बाद में सुलह की कोशिश की मगर मेरे मामू ना माने कि तलाक हो गई है तो अब सुलह कैसी। आज 30 बरस से ऊपर हो गए हमें माँ से बिछड़े हुए। हमारी जुदाई में वो भी रोती रहती थी, बीमार पड़ गई और फिर एक रोज़ मामूली बुखार का बहाना बना। टेस्ट वगैरह हुए तो मर्ज की तशखीस हो गई और वो अपने खालिक से जा मिली। दरअसल घर उजड़ने और बच्चों की जुदाई ने उनको घुला घुला कर ख़त्म कर दिया था। उन्होंने तलाक का बहुत गहरा सदमा लिया था। तलाक देने के बाद अबू तो इस अमर पर भी राज़ी थे कि हलाला हो तो भी बाद में उनसे दोबारा निकाह कर लेंगे, लेकिन अम्मी इस पर भी राज़ी ना हुई। अम्मी की वफ़ात के बाद अबू ने दूसरी शादी ना की क्योंकि उनके ख्याल में उनकी बीवी बेकसूर थी, इसलिए वो ख़ुद को तनहा रहकर सज़ा देते रहे। हमें हमारी दादी और फूफी ने पाला। आज तीनों भाई जवान हो चुके हैं। मैं और मेरी बहन भी बड़ी हो गई हैं। अपने जवान बच्चों को देखकर माएँ तो अपने जीने की भी दुआ मांगती हैं और बच्चों को भी दुआएँ देती हैं, मगर हमारी माँ वहाँ जा चुकी है जहाँ से एक बार भी हमारी पुकार का जवाब नहीं दे सकती।